तो इस वीडियो में मैं तुहानू ये दस्सण वाला अगर तुहाडी ब्लैक स्क्रीन शो हो रही आ तो तुसीं की करना, तुसीं मेरे स्टैप फॉलो करने हैं। बहुत ही सौखा है, ईजी है। मेरे स्टैप फॉलो करो, तुहाडी ब्लैक स्क्रीन होनी बंद हो जाएगी। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. सब तो पहला कीपैड ते 3 बटन इकट्ठे नपने हैं। उस तो बाद खुल जाएगा ये वाला, तुम शो करेगा। इस तो बाद टास्क मेनू च जाना, रन न्यू टास्क। इत्थे तुसीं इंटर करना है एक्सप्लोजर। हाँ तो इत्थे करना था, तुहानू इदा डिस्प्ले शो होगी। इस तो बाद तुहानू कट के फाइल न्यू टास्क तो इसे एंटर करना है। वाला देख रहे हो, उसके बाद लेना सॉफ्टवेयर तो बाद जाना माइक्रोसॉफ्ट तो जाने बाद जाना विंडो एन टी। ओके कर देना इत्थे। उस तो बाद डन डन डन।